ना ना मैं नहीं बैठता अभी रुको जरा मैं तो नहीं ना जो कितनी आन पे खड़े हैं तुम तो सारा दिन करना रहो एक बार ये देख के खड़ा रहता रहा एक जना करो एक जना रुक जाओ यार बड़ी साइड कर जाना के एक भाई है विजेंद्र अच्छा दाग क्यों ना बात करने के आराम से दे भाई दे दो साथ बड़ा शुरू हो रहा है 6000 रुपये में 15 घंटे दियो दोस्तों वही हो गई मन आगे लगे ये दो करो है सर जी न्याय दिलाओ आराम से खड़े हो जाओ आराम से बात तो लग रही है आराम से खड़े हो जाओ ना एडवर्टाइजमेंट में कहीं नहीं लिखा था कल फोन करा दो दोबारा फोन करवा के कहते हैं भैया के चलते रहो हम बोल रहे सर कि यार दो पेपर दे गया कैसे दो सर नेगेटिव मार्किंग भी थी सर मैं तो फिर एक बार वहाँ जाके आना क्या वहाँ जाके आना है ना जब उनसे तो वहाँ उनसे जो करना बैठना भाई बात चलो थोड़े अपने वाला बिल्लू को दो सर ये एक मिनट सर एक मिनट भाई रे चलो